चलो तो फाइनली हम सिहाद बाबा डैम में आ चुके हैं। कहाँ आ गए हैं हम लोग? आ गए हैं सिहाड़ हाँ। बाबा के पास। सिहाद। हाँ वही सिहाड़ सिहाड़ जो भी है। हाँ। तो मैं आपको दिखाता हूँ वहाँ जो पे हम यहाँ लोग का आ गए व्यू आ रहा है हैं वो बहुत और अच्छा आ रहा है। व्यू बहुत ही बढ़िया है। और देखो यहाँ पे सबसे बड़ा जो है झरना देखने को मिल रहा है। और हम लोग रहते हैं इधर थोड़ा सा पीछे, अब देख सकते हो हमारे पीछे जो है वो बहुत ही ऊंचा सा झरना है। और ऐसे करने पे हम लोग देखो सकल का सर बहुत पतला सा आ रहा है, लेकिन बहुत ही बड़ा है बहुत ही झरना। ऊंचा है, बहुत ही ऊंचाई से पहाड़ भी काफ़ी बड़े बड़े हैं। है ना। अभी हम जाते हैं नीचे, अगर नीचे जा पाएंगे तो हम लोग देखेंगे। कोशिश कर रहे हैं कि नीचे चले जाए हम। नीचे जाते हैं, है ना। चलो हम आगे। ठीक है। तो अभी आता आपका टूरिस्ट यहाँ पे जो है वो आए हुए हैं उतने